मौसम चेंज हो रहा है, छोटे बच्चों का मसला बन रहा है। मैं तुहानू दिखा दियां, देखो बैक साइड जी इस तरह हो रही है। एक तो इतने दाने जो निकल रहे हैं, दूसरे नंबर पर फिर इन्होंने बिट करने का मसला बन रहा है। दूसरे तीसरे नंबर पर देखो इन्होंने जड़ियां पैरों के उत्ते किस तरह जख्म जो बने ने। दोस्तों इन्होंने तुहानू नुस्खा दसांगा इंशाल्लाह, एक दो दफा तुसीं अपने कबूतरों इस्तेमाल कराओगे। जिन्ने बच्चे होंगे जिन्होंने नाल इहो जिहा मसला बन रहा है, मतलब होर भी दिखाना वा। जो इहो जी कोई बीमारी आती है हर खुडे ही आती है, हर परिंदे में आती है। देखो पिछली साइड से छोटे छोटे दाने बने हुए हैं, ठीक है। और इस तो अलावा देखो इतने भी दाना बनया। जिस तरह फिंसी फोड़े का मौसम होंगे ना, ये मौसम इस करके बच्चों के निकल रहे काफी सारे बच्चों के बनया हुआ। जो मैं नुस्खा इस्तेमाल करता वही तुहानू शेयर करना, मैं तुहानू दिखा देना बना के करके। वीडियो मुकम्मल देखिए, बहुत शुक्रिया। जो दोस्त नवे ने पहली दफा वीडियो देख रहे हैं, उन्होंने गुजारिश है कि इस चैनल कबूतर शौक को सब्सक्राइब कर लें, नाल ही बेल वाला बटन क्लिक कर लें, ताकि कबूतर के मतलब मैं कोई भी नवी वीडियो बनावा वो वीडियो का नोटिफिकेशन उन्होंने तक पहुंच जाए। ऐसे बच्चे तो नहीं हले बने, ठीक है। बनने तो पहले इंशाल्लाह कवर कर देंगे, सारे कबूतर फिट हुए हैं। दोस्तों नुस्खा है चैप्डर सिरप, जितना कवर हो रहे हैं, जितना ठीक होंगे ने। चैप्डर सिरप जो एक लीटर पानी में 2 ढक्कन ये इस्तेमाल करने में करके भी दिखा देना, ताकि दोस्तों जो दोस्त जाने समझ आ जाए। सब तो पहले सिरप अच्छी तरह जो भी इस्तेमाल करना, कोई भी सिरप अच्छी तरह हलाना वा, तो स्क्रीनशॉट ले लो चैप्डर। तो दोस्तों 2 ढक्कन यही 1 लीटर पानी में मिक्स करके अपने कबूतरों के लगने, यार कि एक टाइम करना सुबह टाइम कर लो या शाम के टाइम कबूतर दाना पाने, उस बाद अपने कबूतरों के 2 ढक्कन पा के 1 लीटर पानी में मिक्स करके रख देने। भावें सुबह टाइम कर लो भावें शाम का कर लो, तकरीबन 4-5 दिन लगातार इस्तेमाल करना इंशाल्लाह। जो मसला आया वा बच्चों के बैक साइड के दाने जो निकलते हैं, पर दाने निकल आते हैं, इंशाल्लाह सारे ठीक होने कवर होने। मैं तुम्हें करके दिखाना जी। दोस्तों जो बर्तन है जो मिक्स करांगा मैं सिरप जी। दोस्तों इस तरह जो बोतल का कैप है ढक्कन, ये 2 जो पानी के अच्छी तरह मिक्स करना। मिक्स इस करके मैं इस जग के बारे, ताकि टूटी चला के पानी पावे तो चंगी तरह मिक्स हो जाएगा। 2 ढक्कन, ठीक है। शाम का टाइम है, शाम के टाइम मैं इस्तेमाल करा रहा हूँ इंशाल्लाह। 4-5 दिन इस्तेमाल कराऊंगा, उस बाद रिजल्ट भी दिखाऊंगा। जो बच्चों के फिंसियां कोड़े दाने निकले सारे इंशाल्लाह खुश हो जाएंगे। जी दोस्तों इन्होंने दाना जो खा लिया कबूतर सारे ने, इन्होंने हूँ पानी जो मैं बर्तन जी कुंडी बिल्कुल खाली है, ये पा दें दाने। तो बाद बनाने का मकसद है एक चीज असल जल्दी कर दी, दूसरे नंबर पर कबूतर प्यासे होंगे, फिर पानी पी लेंगे जिन्हें दवाई बना के रखते हैं जी। दोस्तों देखो माशाल्लाह कबूतर जो कुंडियां जा रहे हैं पानी पीने, असल काफी कबूतर ने पानी पी लिया, जो रह रहे हैं वो भी पी लेंगे। ये जो पानी है यही जाके फिर अपने बच्चों को पिलाएंगे, जो छोटे बेबी भी है ना वो भी इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे। ठीक होगा दोस्तों, उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई वीडियो लाइक करो, यही बीमारी वाली वीडियो की लाजमी अपने दोस्तों शेयर करा करो, ताकि ज्यादा दोस्तों को फायदा हो सके। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।